साल 2019 ये वो साल है जो फ्री फायर का सबसे बेस्ट साल रहा है, क्योंकि भाई यही वो समय था जब फ्री फायर जीरो से हीरो बन रहा था। और उसका कहीं ना कहीं रीजन ये भी था कि भाई उनके साल की शुरुआत ही बहुत अच्छी हुई थी। 1 जनवरी 2019 ये वो वक्त था जब फ्री फायर ने एक बहुत बड़ा डिसीजन लिया और उन्होंने लॉन्च कर दिया गेम में ऐसा विचित्र कैरेक्टर जिसको शुरू में लोगों ने बहुत ट्रोल करा, बहुत मजाक उड़ाया, बहुत हेट किया, लेकिन फ्री फायर को पूरा भरोसा था उस पर और वो भी पूरा खरा उतरा। कुछ ही दिनों के अंदर उसने ऐसी धूम मचाई कि भाई लोगों का फेवरेट कैरेक्टर बन गया और आज भी वो सबके दिलों में राज कर रहा है, अपना प्यारा वुकोंग। और जिसने भी यूज करा ना, लाइक कर देना आज।